हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल वनस्पति ज्ञान पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे बात करने जा रही हूँ गाजर के बारे में। गाजर क्या है? गाजर एक सब्जी है जिसकी जड़ का भाग हम प्रयोग में लेते हैं और ये सब सर्दियों में बहुतायत में मार्केट में देखने को मिल जाती है। इसे हम सब्जी, सलाद, जूस और सर्दियों में इसका हलवा बनाकर बहुत खाते हैं और हलवा तो बहुत ही पसंद आता है। गाजर में बहुत ही पौष्टिक गुण होते हैं। इसमें विटामिन ए, सी एंड बी8, फोलेट, पोटेशियम, लोहा, तांबा और मैंगनीज आदि खनिज पाए जाते हैं। फ्रेंड्स, मैं इसके बारे में आगे चर्चा करूं उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक भी ज़रूर ही दे दें। गाजर को अगर हम स्वास्थ्य की दृष्टि से देखें तो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक है। रंगों के आधार पर अगर हम देखें तो गाजर कई रंगों की होती है, जैसे लाल, काली, पीली आदि। ये गाजर खून में पित्त और वात कम करने में और दस्त, बवासीर और कफ में राहत दिलाने में बहुत ही मदद करती है। इसका वानस्पतिक नाम डूकस कैरोटा है और अन्य भाषाओं में इसे गज्जरी, गर्जर, गज्जारगेंडा, करफ और अंग्रेजी में इसे कैरट कहते हैं। गाजर आंखों की रोशनी बढ़ाने के साथ साथ हृदय के लिए और अन्य बीमारियों में बहुत ही फायदेमंद है। तो फ्रेंड्स, आइए हम इसके अन्य औषधि गुणों की चर्चा कर लेते हैं। अगर गाजर के पत्तों को घी से चुपड़कर और गर्म करके उसका रस निकालकर 2-3 बूंद नाक और कान में डालते हैं तो दर्द में बहुत ही राहत मिलती है। गाजर के पत्तों को चबाने से मुंह के अल्सर, मतलब मुंह में जो छाले हो जाते हैं वो, मुंह की दुर्गंध और दांत की जड़ से अगर ब्लीडिंग हो रही है, मीन्स मसूड़ों में से अगर ब्लड आता है, पायरिया की समस्या है, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। अगर हमारी छाती में खांसी के कारण कफ जम गया है तो क्या करना है, गाजर का 40 से 50 ml रस निकालें, उसमें चीनी और काली मिर्च का चूर्ण डालकर अगर हम पीते हैं तो कुछ ही दिनों में सारा कफ बाहर निकल जाता है और खांसी ठीक हो जाती है। अगर हम गाजर को कद्दूकस कर दूध में उबालकर खीर की तरह खाते हैं तो ये हमारे शरीर में खून की जो मात्रा है वो बढ़ाता है और अगर जो एनीमिया की शिकायत है वो भी ठीक हो जाती है। बच्चों के पेट में अगर कीड़े हो गए हैं तो क्या करना है, गाजर का रस 30 से 40 मिलीलीटर की मात्रा में पीने से, बच्चे को पिलाने से कीड़े मर जाते हैं। अगर किसी को खूनी बवासीर की समस्या है तो क्या करना है, दही की मलाई के साथ 10 से 20 मिलीलीटर रस इसका मिक्स कर ले और उसको मरीज को पिलाएं तो जो खूनी बवासीर है उसमें उसको बहुत आराम मिल जाएगा। गाजर में पाए जाने वाला बीटा कैरोटीन जो हमारे जो हार्ट अटैक का कारण होता है वो अगर कम हो जाता है तो हार्ट अटैक आ जाता है। तो ये जो बीटा कैरोटीन है वो जो हमारे हार्ट अटैक के खतरे को बहुत ही कम कर देता है। सर्दी के मौसम में गाजर खाने से शरीर गर्म रहता है और सर्दी से बचाव होता है। गाजर के रस में अगर शहद मिलाकर पिए तो हमारे शरीर की जो शक्ति है वो बढ़ जाती है और हमारा जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो स्ट्रॉन्ग हो जाता है, जो हमें कई बीमारियों से बचाता है। अगर गाजर के रस में मिश्री और काली मिर्च मिलाकर पीते हैं तो खांसी एकदम ठीक हो जाती है। तो फ्रेंड्स, ये थे गाजर के कुछ आयुर्वेदिक गुण। तो सर्दियों में गाजर भरपूर मात्रा में मिल रही है तो आप इसको अलग अलग तरह से प्रयोग कर बहुत सारी बीमारियों से हम छुटकारा पा सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स।